अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक बहुत ज़बरदस्त रेमेडी लेकर आई हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि सर्दियों में कोल्ड, कफ़, फ्लू, बुखार बहुत मामूली सी बात है। सर्दियों में हर दूसरे बंदे को खांसी की प्रॉब्लम होती है, सर्दी लग जाती है, सीने की जकड़न हो जाती है और बुखार हो जाता है सर्दी से। इन सब चीज़ों से बचने के लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत ज़बरदस्त रेमेडी शेयर करूँगी, जिससे आप इन सब चीज़ों से बच सकते हैं। आप सर्दी से बच सकते हैं, आपको अगर फ्लू है तो आप उससे भी बच सकते हैं। आज जो रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये आपके लिए बहुत ज़बरदस्त है। जैसे कि आप जानते हैं कि सर्दियों में बहुत मामूली सी बात है सर्दी लग जाना, बुखार हो जाना, खांसी आना, गला पक जाना, गले का ख़राब होना। इससे बचने के लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत ज़बरदस्त रेमेडी शेयर करूंगी, जिसके इस्तेमाल से आप इन सब चीज़ों से बहुत आसानी से बच सकते हैं। इस रेमेडी को बनाना बहुत ही आसान है। इस रेमेडी को बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट आज मैं यूज़ करूँगी, जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे, बहुत ही ईजी इंग्रेडिएंट मैं यूज़ करूँगी, जिससे आप बनाकर बहुत आसानी से सर्दी के असरात से बच सकते हैं। किसी किस्म की भी खांसी हो, बलगमी खांसी हो या काली खांसी हो, उससे भी आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपने जो इंग्रेडिएंट यूज़ करने हैं उसमें सबसे पहले आपको चाहिए काली मिर्चें। आपने काली मिर्च पाउडर लेना है। उसके बाद जो चीज़ आपको चाहिए वो छोटी इलायची लेनी है। 2 से 3 अदद आप छोटी इलायची ले लें। किशमिश आपने लेने हैं, 3 से 4 अदद किशमिश लेने हैं और एक गुड़ लेना है अपने। आप थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा ले लें और उसके अलावा आपने जो चीज़ इसमें ऐड करनी है वो है शहद। खालिस शहद आपने इसमें ऐड करना है। मरहबा शहद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और ये खालिस होता है। तो चलें रेमेडी स्टार्ट करते हैं। इसको किस तरह से बनाना है मैं आपको बताती हूँ। आपने 1 कप पानी लेना है। 1 कप मैंने पानी ले लिया है। अब आपने क्या करना है, अब आपने इसमें काली मिर्च पाउडर ऐड कर देना है। काली मिर्चें इसमें डाल दी हैं। अब बारी बारी मैं इसमें सब चीज़ें ऐड कर दूँगी। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी किशमिश। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी इलायचियाँ। और जब पानी बहुत अच्छी तरह से पक जाएगा तो इसमें मैं ऐड करूँगी गुड़ और शहद। शहद और गुड़ हम एंड पे ऐड करेंगे। इन तीनों चीज़ों को पकने के लिए रख देते हैं। जब पानी पकना शुरू हो जाए तो आपने इसमें गुड़ और हनी बाद में ऐड करना है अपने। आप देख सकते हैं कि मैंने सब चीज़ें इसमें ऐड कर दी हैं। अब हम पानी को अच्छी तरह से पका लेते हैं। जब पानी अच्छी तरह से पक जाएगा फिर हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं कि पानी हमारा पकना शुरू हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़। और अब इसके बाद जब हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे कप के अंदर तो हम इसमें 1 चम्मच शहद भी ऐड कर देंगे। अब इस पानी को हम कप में निकाल लेते हैं। अब 1 चम्मच मैं इसमें खाली शहद ऐड कर दूंगी। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आपने इसको किस तरह से इस्तेमाल करना है, आप ये शरबत आप बच्चों के लिए और बड़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सीने की जकड़न और खांसी वगैरह बलगम के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। उसके साथ साथ सर्दी लग गई है या आपको नज़ला ज़ुकाम है, उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। आपने इसको पीना है। पीने के बाद आपने इससे कम से कम 1 घंटे बाद आपने कोई और चीज़ इस्तेमाल करनी है या कोई और चीज़ खानी है। इस शरबत के 1 से 2 बार के इस्तेमाल से आप देखेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल हुआ है। आपकी जो भी सर्दी है, खांसी है, बलगम की शिकायत है वो भी दूर हो जाएगी। ये बहुत ज़बरदस्त ड्रिंक है, बहुत ज़बरदस्त शरबत है आपके लिए। आप इसे ज़रूर बनाएं और ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज़रूर लाइक कर दें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। अल्लाह हाफिज़।